हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आमिर और मैं सऊदी अरब के शहर अल कतीब में रहता हूँ। आज मेरे कपड़े का कॉल आया, बोला जल्दी से आज आमिर अपने रूम पे एक विंडो एसी आई है चेक करना है। विंडो एसी के आने के बाद चेक करने के बाद पता चलता है इसकी सर्विसिंग करनी है और इसका थर्मोस्टेट ख़राब है। अब इसका थर्मोस्टेट चेंज होगा और सर्विसिंग होगी। थर्मोस्टेट चेंज करके सर्विसिंग करके मैं एसी को चालू कर देता हूँ। चालू करने के बाद इसका एम्पर चेक करता हूँ, गैस चेक करता हूँ। गैस और एम्पर सब लेवल में है। अब इसको चालू रख के मैं चला जाता हूँ। विंडो एसी यहाँ रख के मैं आ जाता हूँ मेरी फेवरेट आइसक्रीम खाने।